إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما حاضرین جمعہ دینی ملی اسلامی بھائیوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین اسلامی رشتے کی ماں اور بہنیں ہر قسم کی تعریف توصیف بڑائی بزرگی حمد و ثنا بیان کرنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور سزاوار ہے جس نے ہم سب کو اس دنیا میں اشرف المخلوقات بنایا زندگی گزارنے کے لیے ہر طرح کی نعمتیں اور سہولتیں عطا فرمائی بعدہ درود و سلام ہو آخری نبی سید الانبیاء والمرسلین آمنہ کہلال احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی وسلم وبارک علیہ حاضرین خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ حج کی آیت نمبر 11 کی تلاوت آپ کے سامنے کی ہے سب سے پہلے اس کا ترجمہ دیکھنے کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں کیا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ کہ لوگوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو کنارے کھڑے ہو کر کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرُ اطْمَأَنَّ بِهِ اگر انہیں خیر اور بھلائی پہنچتی ہے تو اس پر وہ جم جاتے ہیں مطمئن ہو جاتے ہیں وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ اور اگر کوئی مصیبت پہنچتی ہے اِنْقَلَبَ عَلَى وَجْهِ تو اپنے چہرے کے بروق پلٹ جاتے ہیں خَسِرَتْ دُنْيَا وَالْآخِرَةَ یہ ایسے لوگ ہیں جو دنیا اور آخرت میں نقصان اٹھاتے ہیں ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينَ اور یہی واضح طور پر اور کھلا ہوا نقصان ہے اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو دنیا والوں کو یہ بتلایا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اسلام پر عمل کرتے ہیں اور عمل کرنے کے اس کے غلط طریقے ہیں یا غلط پیمانے ہیں وہ اس اعتبار سے یا اس شرط کے ساتھ اسلام پر عمل کرنا چاہتے ہیں
कि मैं इस्लाम पर कायम रहूँगा लेकिन मेरी दुनिया बननी चाहिए, दुनिया में मुझे कोई तकलीफ़ और परेशानी नहीं पहुँचनी चाहिए। इस्लाम में आने के बाद या इस्लाम पर अमल करने के बाद अगर मेरे साथ अच्छा मामला होता है, हर मामलात में अच्छाई होती है, तो ये दिन बड़ा अच्छा दिन है। लेकिन इस्लाम पर चल करके अगर मुसीबत आती है, परेशानियां आती हैं, तकलीफ़ें आती हैं, तो फिर हम इस दीन पर कायम नहीं रहेंगे या फिर ये दीन अच्छा नहीं है, यानी दोनों के दरमियान में खड़े रहते हैं। ऐसे ही लोगों का तज़करा अल्लाह ताला ने इस आयत में की है, وَمِنَ النَّاسِ يَعْبُدُ اللَّهَ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، کہ کچھ لوگ ہیں جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں کنارے ہو کر کے، یعنی اسلام اور کفر کے بیچ میں کھڑا ہوتے ہیں، ایک قدم آگے بڑھائے اسلام میں، اگر پیچھے ہٹائے تو وہ کفر میں چلا جاتا ہے۔ یہ ایسے لوگ ہیں جو ایسا کام کر کے دنیا اور آخرت میں نقصان اٹھاتے ہیں۔ کیوں؟ کہ اگر مکمل کفر پر ہوتا تو کم از کم دنیا تو بن جاتی، آخرت نہیں بنتی، اور اگر مکمل اسلام میں ہوتے تو آخرت تو بن ہی جاتی اس کی۔ لیکن اس طرح سے دونوں کے بیچ میں رہ کر کے نہ دنیا اس کی بنتی ہے اور نہ ہی آخرت بنتی ہے، اور یہی سب سے بڑا نقصان ہے۔ اصل میں یہ آیت کریمہ عرب کے کچھ بدوا اور دیہاتیوں کے ان لوگوں کے تعلق سے نازل ہوئی، اس کا شان نزول ہے کہ جب وہ اسلام میں آتے تھے اور اسلام میں داخل ہونے کے بعد اگر اس کے کاروبار میں، اس کی تجارت میں یا اس کے گھر میں کوئی مصیبت پریشانی آتی تھی تو وہ یہ سمجھتے تھے اسی اسلام کی وجہ سے ہے اور یہ اچھا دین نہیں ہے، وہ پلٹ جاتے تھے اپنے دین پر یا اس کا ایمان ڈگمگ کرنے لگتا تھا۔ اور اگر اسلام میں آنے کے بعد اچھائی کو پاتے تھے تو کہتے نہیں اسلام بہت اچھا دین ہے اور اس پر ڈٹ جاتے تھے۔ ایسے ہی لوگوں کے بارے میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے۔ اس آیت کریمہ میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے کیا میسیج ہے، کیا پیغام ہے؟ اس آیت میں ایک بڑا پیغام اور بڑا میسیج ہمارے اور آپ کے لیے یہ ہے کہ کچھ لوگ شرط کے ساتھ اس دین پر جو آتے ہیں، شرط لگا کر کے ایسا اچھا ہوگا تو ہم اس پر رہیں گے، نہیں ہے تو نہیں رہیں گے، تو کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک طبقہ ہے، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ایسے کرنے والے ہیں۔ اور یاد رکھیں یہ ایسی بیماری ہے، ایسی چیز ہے کہ انسان کو منافقت تک پہنچا دیتی ہے۔ آج کے اس خطبہ میں مسلمانوں میں یا اسلام پر عمل کرنے کے تین بنیادی غلط پیمانے یا غلط تصور پائے جاتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سامنے مختصر انداز میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا کہ جو ہمارے اور آپ کے پاس تصور ہے یا جو معیار ہے اسلام پر چلنے کے، وہ 100% غلط ہے اور اس پر لوگ عمل کرنے کر کے کامیاب ہونا چاہتے ہیں، وہ کیا ہے؟ اسی کے تعلق سے اپنی بات رکھ کر کے اپنی بات انشاءاللہ میں ختم کروں گا۔ پہلا معیار یا پہلا تصور یا پہلی سوچ جو مسلمانوں کے اندر پائی جاتی ہے اور 100% غلط ہے، وہ یہی ہے کہ میں اسلام پر مکمل طور پر رہوں گا، میں عقیدے کو میں مانوں گا، میں شریعت کے مطابق زندگی بسر کروں گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کروں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ میری دنیا بننی چاہیے، اسلام میں آنے کے بعد مجھے نقصان نہیں پہنچنا چاہیے، میرے تجارت میں گھاٹا نہیں ہونا چاہیے، ہمارے گھروں کے اندر بیماریاں نہیں ہونی چاہیے، اور دیگر معاملات میں کوئی نقصان اور یا تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے، اس شرط پر ہم اسلام پر قائم رہیں گے۔ اصل میں یہ ایسے لوگ ہیں جو اسلام پر چل کر کے اللہ رب العالمین کو راضی کرنا نہیں چاہتے، بلکہ اسلام کا نام لے کر کے دنیا کمانا چاہتے ہیں، آخرت کے طلبگار لوگ نہیں ہیں۔ یاد رکھیں ایک بات کہ اللہ تعالیٰ کو مجھ سے، آپ سے، دنیا کے سارے لوگوں سے غیر مشروط عبادت مطلوب ہے، یعنی بغیر شرط والی عبادت اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے۔ بندگی کے لیے ہم اور آپ یہ شرط نہیں رکھ سکتے ہیں کہ اللہ میں تیری عبادت کروں گا لیکن شرط یہ ہے، یا اللہ میں بندگی کروں گا لیکن شرط یہ ہے، اللہ میں تیری عبادت کروں گا، نماز روزے پڑھوں گا لیکن شرط یہ ہے، ہم نہیں رکھ سکتے ہیں ایسے شرط نہیں لگا سکتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے ہماری جو تخلیق کی ہے، ہماری پیدائش ہوئی ہے اللہ کی عبادت کے لیے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، جنوں اور انسانوں کی پیدائش اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے ہوئی ہے، اس لیے ہم یہ شرط نہیں رکھ سکتے ہیں۔
तो इसी वजह से इस्लाम के अंदर नज़र मानना मकरूह करार दिया गया है। ये अलग बात है कि अगर कोई नज़र मान ले तो उसे पूरा करना ज़रूरी और लाजिम है, लेकिन नज़र नहीं माननी चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुखारी शरीफ की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन्ना नज़र ला याती बिखैर, कि नज़र से कोई खैर और भलाई हासिल नहीं होती है। इन्नमा युस्तखरजुल माल मिनल बखील, और नज़र से तो सिर्फ बखील और कंजूस आदमी से माल निकाला जाता है। नज़र में क्या होता है, यही शर्त होती है। अगर कोई बीमार है, कोई काम होने वाला है, कोई इंसान परेशान है, उससे निजात पाने के लिए नज़र मानता है कि अल्लाह अगर हमारे घर के अंदर जो बीमारी है अगर ये ख़त्म हो गई तो एक जानवर अल्लाह के रास्ते में मैं सदका करूँगा, अल्लाह अगर ये काम हो गया तो 2000 रुपये में मस्जिद में लगा दूंगा, मदरसे में लगा दूंगा। मतलब क्या हुआ, अल्लाह से आप ये शर्त रख रहे हैं कि अल्लाह पहला मेरा काम आप करो, फिर हम ये काम करेंगे। यही बात हुई कि अल्लाह आप ऐसा करेंगे तो मैं नमाज पढ़ूंगा, अल्लाह ऐसा मेरा काम हुआ तो मैं भी सदका करूंगा। इसीलिए इसको मकरूह करार दिया गया है शरीयत की निगाह में। लेकिन अगर कोई नजर मान ले तो नजर पूरा करना जरूरी और लाजिम है। तो बगैर शर्त के अल्लाह रब्बुल आलमीन को इबादत मतलूब है। और याद रखें एक और चीज कि ये दीन इस्लाम पाने का नाम नहीं है, बल्कि दीन इस्लाम खोने का नाम है। हम और आप ये समझते हैं कि इस दीन में आ जाएंगे तो दुनियाई एतबार से फायदा होना चाहिए, नहीं, ऐसा दीन नहीं है। ये दीन कुर्बानियों का नाम है, ये दीन इस्लाम हमसे कुर्बानियां मांगता है। ये दीन इस्लाम के अंदर अगर हम और आप आएंगे तो हमें ऐशो इशरत की कुर्बानी देनी पड़ेगी, अपनी जिंदगी की बाज़ोक्त कुर्बानी देनी पड़ेगी, अपने माल की कुर्बानी देनी पड़ेगी, अपनी जान की कुर्बानी देनी पड़ती है, और इसके अलावा ना जाने कितनी कुर्बानियों का मुतालबा ये दीन इस्लाम करता है। और हमसे पहले जो लोग गुजरे हैं उन्होंने ये साबित करके बतलाया, उन्होंने कभी भी दुनियावी फायदे के लिए इस्लाम पर नहीं अमल किए या इस्लाम को कबूल नहीं किए, बल्कि इस्लाम के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए और किए। सहाबा किराम की जिंदगी उठा करके देखिए, इस्लाम के लिए कोई अपने बीवी बच्चों को कुर्बान कर दे रहे, इस्लाम के खातिर कोई अपने घर बार को छोड़ दिया। किस मक्का के लोग जब हिजरत करके जा रहे थे, अल्लाह हू अकबर, क्या मंजर था। कोई सालों साल से किसी ने तिजारत सजाई थी, किसी ने दुकान मकान बनाया था, जमीन खरीदी थी, लेकिन इस्लाम के नाम पर सब कुछ कुर्बान कर दिया और वहां से चले गए। हजरत सुहेब रजी अल्लाह अन्हु, सुहेब रूमी रजी अल्लाह अन्हु जब हिजरत कर रहे थे तो चूंकि रूम से आए थे मक्का, और मक्का में आकर के तिजारत फैल गई थी, मालो दौलत अच्छा इकट्ठा कर लिए थे। अपने माल के साथ वो मदीना जब हिजरत करने लगे तो मक्का के मुशरिकीन आए और कहा कि सुहेब तुम रूम से आए, यहाँ पर बसे, माल इकट्ठा किया, जमा किया, और इस माल को लेकर के तू मदीना जाना चाहता है, ऐसा हरगिज हम नहीं होने देंगे। सुहेब रूमी रजी अल्लाह उन्होंने कहा कि अगर तुम लोग माल चाहते हो तो सब रख लो माल। सुहेब रूमी रजी अल्लाह अन्हु ने सारा कमाया हुआ माल और दौलत मुशरिकीन और कुफार के हवाले कर दिए और खाली हाथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना पहुंच गए। जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि सुहेब रूमी आए हैं, अपना सब कुछ लुटा के आए हैं, खाली हाथ आए हैं, कुछ भी साथ नहीं लाए हैं, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हौसला देते हुए कहा रुबिहा सुहेब, रुबिहा सुहेब, रुबिहा सुहेब, कि सुहेब ने क्या ही नफा बख्श तिजारत की है, सुहेब ने क्या ही नफा बख्श तिजारत की है, सुहेब ने क्या ही नफा बख्श तिजारत की है। अल्लाह हुआ, क्यों? क्योंकि दुनिया के माल को उसने बेच दिया, छोड़ दिया जन्नत के बदले में, इससे बड़ी तिजारत क्या हो सकती है। तो इसका नाम है कुर्बानी। इस जैसे कितने और सहाबा किराम थे जिसने अपनी पूरी जिंदगी कुर्बानियों में गुजार दी, और जब दुनिया से रुखसत हो रहे थे तो अल्लाह अकबर दफनाने के लिए कफन भी मुयसर नहीं। हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हु का नाम सुने होंगे, बड़े बाप के बेटे थे, इतने मालदार थे, कहते हैं उनके बारे में एक मरतबा अगर कपड़ा पहन ले तो फिर दोबारा वो नहीं पढ़ते थे। जिस गली से गुजरते थे अतर इतनी कीमती होती थी कि लोगों को ये बात समझ में आ जाती थी कि इस गली से हम मुसअब बिन उमैर गुजरे। लेकिन यही जब इस्लाम लाए, इस्लाम के खातिर अपना सब कुछ छोड़ दिए, घर वालों को छोड़ दिया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा देखा एक पुराने फटे कम्बल पैंट पहने हुए हैं और जिस्म के अंदर ठंड की वजह से छाले जैसे पड़े हुए हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और कहा कि देखो ये कैसे इनकी जिंदगी पहले थी ऐसो इशरत में कटती थी और इस्लाम के खातिर इसने अपनी जिंदगी और अपना हुलिया कैसे बना लिया है।
और यही सहाबी रसूल हैं। जंगे उहद में इनकी शहादत होती है। दफनाने के लिए कफन जब इनको दिया जा रहा था, अगर सर ढांक रहे तो पांव खुल जाते हैं, पांव ढांक रहे थे तो सर खुल जा रहे, और इसी हालत में अल्लाह अकबर इनको दफन कर दिया गया। तो ये दीन इस्लाम कुर्बानी देने का नाम है, पाने का नाम नहीं है। यह अलबत्ता जरूर है कि अल्लाह आजमाता है, अगर हम और आप इस आजमाइश में अगर कामयाब हो जाते हैं, अपने ईमान पर अपने इस्लाम पर अगर डट जाते हैं और साबित कदमी इख्तियार करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर नवाजिशों की बारिश भी करता है। अल्लाह ताला नवाजता भी है, दुनिया में भी मालदार कर देता है और आखिरत में भी अल्लाह ताला ऐसे बंदों को देता है। इसलिए शर्त के साथ कि इस्लाम में आएंगे तो हमें माल और दौलत मिलना ही है, इसके अंदर तकलीफ नहीं आनी है, इस शर्त के साथ इस्लाम को ना अपनाए, और ये सोच अगर किसी के अंदर है तो गलत है, इसको निकाला जाए। दूसरा मियार या दूसरी सोच जो इंसान या मुसलमानों के अंदर पाई जाती है इस्लाम पर अमल करने के लिए, वह है नाकिस इस्लाम पर अमल करना। मतलब कि इस्लाम पर नाकिस अमल करना, मुकम्मल इस्लाम पर अमल ना करना, यानी जो हमारी ख्वाहिश और मन पसंद जो बातें होती है उसको हम ले लेते हैं और बाकी चीजों को हम छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं, देखिए हमारी और आपकी पसंद क्या है, आम तौर पर ये है कि बहुत जो आसान पसंद है, जो आसानी है हम ले लें। जिस कामों में जिन कामों को करने में हमें अगर तकलीफ होती है, थोड़ी सी परेशानी होती है, उसको हम छोड़ देते हैं, ये इस्लाम नहीं है। इस्लाम मुकम्मल तौर पर अपनाने का नाम है। अब देखिए मस्जिद में जब हम आते हैं तो मस्जिद में हम इस्लाम चाहते हैं, मस्जिद में कोई खिलाफ काम नहीं करना चाहते, मस्जिद में इस्लाम चाहिए, मुसलमान चाहिए, लेकिन वही इंसान मार्केट में जाएंगे इस्लाम नहीं चाहिए वहां। इस्लाम मस्जिद में आएंगे सफे अव्वल की नमाजी है, मार्केट में जाएंगे मशहूर है कि सबसे बड़ा दगाबाज है, धोखा है, लोगों को उल्लू बना करके पैसे कमाता है। मस्जिद में इस्लाम चाहिए, मार्केट में नहीं चाहिए। हम मस्जिद में आते हैं तो मुसलमान, शादी ब्याह के रस्म और रिवाज में उस वक्त इस्लाम नहीं चाहिए, कारोबार में इस्लाम नहीं चाहिए, लेन देन के मामले में इस्लाम नहीं चाहिए, वहां हमारी मन की बातें चलती है। मार्केट में झूठ बोल करके तजारत किया जा सकता है, दूसरे लोगों को धोखा देना ये किया जा सकता है, इसके बगैर कैसे जिंदगी गुजारेंगे, ये सारी बातें कह लेते हैं, हरगिज नहीं। जिस तरह से हम और आप मस्जिद में मुसलमान बनते हैं, मार्केट में भी मुसलमान बनना पड़ेगा, घर के अंदर भी मुसलमान बनना पड़ेगा, और सफर में है सफर की हालत में भी मुसलमान बनना पड़ेगा। कितने लोग हैं सफर में जाते हैं, अपने गाड़ियों में गाने लगा देते हैं, मस्जिद में आए तो नमाज अच्छी तरह से रफल यदेन अगर किसी ने नहीं किया तो कहते हैं कि ये मुसलमान नहीं, इसकी नमाज नहीं हुई। एक इंसान झूठ बोलता है, कबीरा गुनाह करता है, सफर की हालत में गंदी बातें सुनते हुए जाता है, और उसके इस्लाम में कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये इस्लाम है तसूर, ये इस्लाम कबूल करने के हमारे तसूर है कि जो हमें अच्छी लगे उसको हम ले लेंगे और जो हमें अच्छी नहीं लगती है उसको हम छोड़ देंगे। याद रखिए अल्लाह ताला क्या फरमाता है कुरान मजीद में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू दुखुलू फी सिल्मे काफ़ा, ए ईमान वालों। कौन है ईमान वाले? हम हैं, आप हैं, जितने लोग बैठे हैं, और इस्लाम के को मानने का जो लोग भी दावा करते हैं उन तमाम लोगों से अल्लाह ताला कह रहा है। कौन कह रहा है? अल्लाह कहता है, मुझसे कहता है, आपसे कहता है कि ए ईमान वालों, ए वो लोगों जिसने ईमान लाया है, इस्लाम में मुकम्मल तौर पर दाखिल हो जाओ, तुम्हारा हर काम इस्लाम के मुताबिक होना चाहिए। मस्जिद आओ इस्लाम के मुताबिक तौर तरीके पर आओ, मार्केट में जाओ इस्लाम के तौर तरीके के मुताबिक तिजारत करो, घर में रहो शरीयत के मुताबिक, ऑफिस में रहो शरीयत के मुताबिक, रास्ते में चलो शरीयत के मुताबिक, जहां तुम कहीं भी रहो इस्लाम के मुताबिक तुम जिंदगी बसर करो। शरीयत ने क्या हमें नहीं दिया है, हर चीज के बारे में रहनुमाई की है, हत्ता के इंसान अपनी बीवी से कैसे मिले, बाथरूम कैसे जाए, कजाई हाजत कैसे करे, खाना कैसे खाए, कैसे बिस्तर में जाए, कैसे लोगों से बात करे, कैसे पड़ोसियों से बात करे, कैसे गैर मुस्लिमों से बातचीत करे, हर चीज को समझाया गया है। क्या हम और आप उसको बात को मानते हैं? क्या हर जगह हम इस्लाम को फॉलो करते हैं? क्या हर जगह पे हम इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं? नहीं करते हैं। इसका मतलब यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातों पर हमें मुकम्मल यकीन नहीं है, या अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो अहकामात है उसको हमने मुकम्मल तौर पर तस्लीम नहीं करते। हमें जो जहां अच्छा लगता है हम करते हैं, हमारी मर्जी है जिसको हम चाहते हैं छोड़ देते हैं। यही गलती यहूदियों ने की थी, यही गलती यहूदियों ने की थी कि बाद चीजों को ले लेते थे और बाद चीजों को छोड़ देते थे। अल्लाह ताला ने उनके बारे में कहा, अफातुमिनूना बिबाज़िल किताब व तकफुरूना बिबाज़, क्या तुम लोग किताब के बाद चीजों को मानते हो और बाद को छोड़ देते हो?
فَمَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, جو شخص بھی ایسا کرے گا یاد رکھو دنیا میں ذلیل و رسوا ہوگا. آج مسلمان دنیا کے اندر ذلت اور رسوائی کے دہانے پہ کھڑے ہیں. کیوں؟ اسلام کا نام لیتے ہیں. الا ماشاء اللہ کچھ لوگ ہیں جو مکمل اسلام پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں. ہر معاملے میں جہاں چاہے جھوٹ بولو, غیبت کرو, اپنے منمانے کھاؤ پیو, تجارت, دنیا بھر کی چیزیں اپنی منمانی کرتے ہیں اور اسلام کے دعویٰ بھی کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں اتنے تعداد میں رہنے کے باوجود بھی ذلیل اور رسوا اللہ تعالیٰ کر رہا ہے یہ دنیا میں. اور پھر جب آخرت, قیامت کے دن جب آخرت میں اللہ تعالیٰ لٹائے گا تو وہاں سخت عذاب ہوگا جس کو ہم اور آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں. لہذا ہم اور آپ اگر اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ کو اگر ہم مانتے ہیں, اگر شریعت کو مانتے ہیں, اور اگر ہم اور آپ جنت میں جانا چاہتے ہیں, آخرت میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, تو پھر اپنی پسند اور ناپسند مت دیکھیں. اسلام کی کیا پسند ہے, اسلام کا کیا حکم ہے, اسلام کیا کہتا ہے, اس کو عمل کریں. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں دل نہیں چاہتا ہے کریں. فجر کے وقت میں گھر سے, بستر سے اٹھنا, ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا, مسجد چل کر کے آنا, امام کے پیچھے نماز پڑھنا, دل نہیں چاہتا ہے. کیا بھائی صبح جب سورج نکلے گا پڑھ لیں گے, کیا حرج ہے؟ لیکن شریعت کیا کہتی ہے کہ نہیں, فجر میں جا کر کے مسجد میں حاضر ہو کر کے نماز پڑھنا ہے. سب سے کہتے ہیں کیا سارے لوگ آتے ہیں, سارے لوگ مسلمان نہیں ہیں؟ داڑھی رکھنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضروری قرار دیا ہے, ہمیں اچھا نہیں لگتا ہے, ہم اپنے دل کی بات مانتے ہیں. شریعت کو اچھا لگتا ہے کہ داڑھی رکھا جائے, شریعت کی بات نہیں مانتے ہیں. یہ ایمان کی کمزوری ہے, یہودیوں والی صفت ہے. اس کو دور کیجئے اور مکمل طور پر اسلام پر عمل کرنے کا جذبہ اور حوصلہ پیدا کیجئے. یہ چند روزہ زندگی ہے, رب کی رضا مندی کے لیے زندگی گزار دیں گے, انشاءاللہ آخرت میں ہمیشہ عیش و عشرت کی زندگی رہے گی. یہ چار دن کی زندگی کٹ جائے گی جیسے بھی ہے. ایک اور یاد بھی رکھیں, یہ دنیا جو ہے, ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں کیا سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا تو کٹ ہی جائے گی جیسے بھی کٹے گی. یہ دنیا کاٹنے کے لیے, ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں. یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دی ہے, ایک لمبی ہمیشگی والی زندگی کو بنانے کے لیے دی ہے. اس لیے اس دنیا کو ٹائم پاس مت بنائیے کہ کٹ جائیں گے, اس کو گزارنا ہے شریعت کے مطابق. یہ کمال کی بات ہے. اور یہ فکر رکھنی ہے کہ گھر میں بیٹھو, بازار میں چلتے پھرے رہو, لوگوں کی غیبت کرو, نماز پڑھو, نہیں پڑھو, کماؤ نہیں کماؤ, کٹ جائے گی, ایسا نہیں ہے. شریعت کے مطابق اس زندگی کو پار کرنا ہے, یہ اصل کمال کی بات ہے. تو یہ دوسرا غلط تصور پایا جاتا ہے کہ اسلام کے بعض حصوں کو مسلمان لوگ لیتے ہیں اور بعض چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں. اپنے من پسند چیزوں پر عمل کرتے ہیں, جو پسند نہیں ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں. ایسا اسلام نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے اور آپ سے کہتا ہے مکمل اسلام کو مانو اور اس کے مطابق عمل کرو. تیسرا جو معیار تصور یا سوچ اور مسلمانوں میں جو غلط ہے وہ یہ ہے کہ ہم شریعت کے مطابق تو عمل کریں گے, نماز پڑھیں گے, روزہ رکھیں گے, زکوٰۃ دیں گے, حج کریں گے, صدقات و خیرات کریں گے, بہت سارے کام ہیں. اسلام کی ساری باتوں کو مانتے ہیں اور اس پر ہم عمل کریں گے, لیکن قانون انسان کے بنائے ہوئے قانون چاہیے, عدالتوں کے بنائے ہوئے قانون چاہیے ہمیں. یعنی ہم نماز پڑھیں گے, روزہ رکھیں گے قرآن حدیث کے مطابق, لیکن جب ہمارے جھگڑے ہوں گے, ہمارے کسی زمین جائیداد کا فیصلہ کا معاملہ ہوگا, ہمارے درمیان کے اختلافات ہوں گے, تو شریعت اور قانون جو فیصلہ کرتا ہے وہ نہیں چاہیے. جو دنیا میں بنائے ہوئے کورٹ کچہری ہے, جو دنیا میں جو قانون بنایا ہے اس قانون کو ہم مانیں گے اور وہاں ہم اپنا فیصلہ لے کر کے جاتے ہیں. یہ ایک غلط تصور پایا جاتا ہے. اس کو مثال کے ذریعے سمجھیں. اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کہتا ہے, کتنی بڑی غلطی ہم اور آپ یہاں پر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اللہ تعالیٰ کہتا ہے, فرماتا ہے کہ جو شخص بھی اللہ رب العالمین کے قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا ہے وہ کافر ہے. جو شخص اللہ رب العالمین کے قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا ہے وہ ظالم ہے. جو شخص اللہ رب العالمین کے نازل کردہ شریعت کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا ہے وہ فاسق ہے. اللہ رب العالمین نے کافر, ظالم اور فاسق کا لفظ استعمال کیا ہے, جو شریعت کے مسئلے کو, جو شریعت کے مطابق اپنے قانون نہیں چاہتے. غلطی کہاں کرتے ہیں؟ اب دیکھیں شریعت میں, ایک دو مثال کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ, کہ اگر مثال کے طور پر ایک زید نام کا آدمی ہے, اس کے بیٹے ہیں اور پوتے بھی ہیں,
उनके बेटे यानी जैद की जिंदगी ही में कुछ बेटे इंतकाल कर गए, लेकिन उनके बेटे के बेटे यानी जैद के पोते अभी बाकी हैं और बाकी और भी जैद के बेटे हैं। पांच बच्चे में मिसाल के तौर पर जैद के पांच लड़के हैं, पांच में से एक बेटे का इंतकाल हो गया बाप की जिंदगी में, चार बेटे जिंदा हैं और जैद का बेटा जो इंतकाल हुआ उसके भी बेटे हैं। तो जैद की इंतकाल के बाद, चूंकि इंतकाल के वक्त उसका एक बेटा नहीं था, तो इसके हिस्से में विरासत में पोते को नहीं मिलेगा। बेटों की मौजूदगी में पोते का हिस्सा शरीयत में नहीं है, यह शरीयत कहती है। लेकिन अगर हिंदुस्तान के कानून वहां अदालत पहुंचेंगे, वो अदालत क्या कहती है, वहां क्या कानून पास कराता है कि जितना बेटों का हिस्सा है उतना उनका जो मर गया था भाई उसके बेटों को भी उतना हिस्सा है, बराबर का हिस्सा है। अब पोतरा जाता है कि अगर किसी मौली साहब के पास जाएंगे, किसी आलिम के पास जाएंगे, अमीर साहब के पास जाएंगे, तो कुरान के मुताबिक हदीस के मुताबिक फैसला करेंगे, मुझे एक रुपये भी नहीं मिलेगा। इसलिए कहां हो जाता है, वो कोर्ट जाता है, अदालत जाता है और लड़ता है, मुकदमा दायर करता है और अपने बाप जो पहले दादा की जिंदगी ही में मर गए थे उसका हिस्सा अपने चचा के बराबर वो पाता है और ले लेता है। याद रखे, ऐसे पोता अगर उन्होंने अगर कोर्ट से अगर माल हासिल किया है, एक एक पैसा उसका हराम का है और उसके पेट में जितने पैसे जाएंगे, याद रखें वो रोजी नहीं, वो जहन्नम के आग को अपने पेट में भरता है। ये ऐसे मौके पर इस्लाम की शरीयत और कानून को ना अपना करके इंसान कोर्ट में जाता है। इसी तरह से शरीयत ने अगर किसी औरत की तलाक हो गई है, अगर तीन तलाक हो गई, तो शरीयत ने उसके शौहर के ऊपर जर्रा बराबर भी पैसे नहीं रखा है खर्च। अगर तीसरी तलाक है, आखिरी तलाक, तो शोहर के ऊपर यह जिम्मेदारी नहीं कि वो कैसे गुजर बसर करेगी। अलबत्ता यही है कि जब निकाह करे तो महर अच्छा दे देना चाहिए ताकि अगर तलाक हो भी जाए तो अपनी गुजर बसर कर ले। लेकिन तीसरी तलाक के बाद औरत का कोई जिम्मेदारी नहीं शोहर के ऊपर, ना खिलाने पिलाने ना घर देने का। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट या यहां का जो कानून क्या कहती है, वो कानून ये कहता है कि अगर आप तलाक दे रहे हैं तो इस बीवी के गुजर बसर करने के लिए आपको महाना इतना पैसा, जो नॉर्मल अंदाज में जितना इंसान जिंदगी गुजारता है उतना आपको खर्च देना पड़ता है। और औरत शरीयत को छोड़कर के कानून कोर्ट जाती है और वहां जाकर के मुकदमा दायर करके और वो तीन तलाक होने के बावजूद पिछले शोहर से वो पैसा ऐंठते रहती है। याद रखें, ऐसी औरत भी अपने पेट में जहन्नम के आग को डालती है, वो रोजी नहीं डालती है। ऐसे कितने ऐसे मसाइल हैं जहां हम और आप ये जानते हैं कि यहां कानून हमारे सपोर्ट में है, वह हम कानून के पास जाते हैं और शरीयत को छोड़ देते हैं। यही है कि नमाज रोजा तो हम इस पर मानते हैं, लेकिन कानून हमें इंसान के बनाए हुए कानून चाहिए और जो इंसानों ने बनाया है, दुनिया के जो कानून है उसको हम अपना लेते हैं अपने फायदे के लिए। तो ये तीन बुनियादी तस्वर और गलत जो है 100% है आज मुसलमानों के अंदर सुइत्तेफाक कह लीजिए पाए जाते हैं और इसकी बुनियाद पर लोग जिंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं। ये मुनाफिकों की ये अलामत है। याद रखें, मुनाफिकों के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा कि ये लोग तो इस्लाम पर अमल करते हैं लेकिन फैसला करने की जब बात आती है तो वो कहते हैं हम यहूदियों से फैसला करा लेंगे, लेकिन जब उनको यकीन होता है कि हमारे हक में फैसला होने वाला है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं कि फैसला कर दीजिए, क्योंकि उसे पता है कि इनके हक में फैसला होने वाला है। लेकिन मोमिन और मुसलमान आदमी जो होता है वह अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके रसूल के सामने अपना मुकदमा दायर करता है और उनके खिलाफ अगर फैसला होता है तब भी मानता है, उनके हक में फैसला होता है तब भी उसको मानता है कि मेरे हक में जो भी फैसला अल्लाह और उसके रसूल कर दे हम उसको मानने के लिए तैयार हैं। यही जज्बा होना चाहिए हमारे अंदर कि अगर शरीयत ने, अगर इस्लाम ने, यह अल्लाह का बनाया हुआ कानून है, उससे बेहतर किसी का कानून नहीं हो सकता है। रब की बनाई हुई शरीयत है, इससे बेहतर किसी की शरीयत और बात नहीं हो सकती है। याद रखें मेरे मुसलमान भाई, आज हमें बहुत सारे मामलात में, चाहे दाढ़ी का मामला हो या शादी का मामला हो या रस्म और रिवाज का मामला हो या फिर तिजारत का मामला हो, रब के कानून को छोड़ करके दुनिया को कानून को लेते हैं और यह समझते हैं इसमें ज्यादा मुनाफा होगा। इसका मतलब यही आप कहना चाहते हैं कि अल्लाह ने जो तरीका बताया है उस तरीका से बेहतर तरीका ये इंसान ने बनाया है या जो इंसान चलते हैं वो बेहतर है। नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक, कभी भी कामयाब नहीं होंगे। रब की बनाई हुई, रब के बनाया हुआ कानून सबसे बेहतर और सबसे अच्छा है।
शर्त यह है कि उस पर मुकम्मल तौर पर एतमाद और भरोसा किया जाए। आखिरी बात कह के अपनी बात में ख़त्म कर रहा हूँ कि आज हम लोग शरीयत को मानते हैं, शरीयत पर हमें यकीन है, लेकिन भरोसा नहीं है, लेकिन भरोसा नहीं है। कैसे? एक मिसाल के जरिए समझिए, एक लतीफ़े के जरिए है कि दो बिल्डिंग थी, एक बिल्डिंग इधर एक इधर। एक करतब जो तमाशा दिखाते हैं उसने क्या किया, एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग तक एक रस्सी खींच ली और एक लकड़ी का सहारा लेकर के उसमें वो चल करके जाने लगा। इस बिल्डिंग नीचे खाई ऊंची इमारत में, और उसके कंधे पर उसका छोटा बेटा भी बैठा हुआ है, लोगों की निगाहें उसकी तरफ टिकी हुई है, देख रहे हैं कि पता क्या होगा, पता नहीं क्या होगा। और वो आदमी धीरे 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 चलते चलते उस पार को पहुंच जाते हैं, और पहुंचते ही सारे चारों तरफ से तालियां, शाबाश, बहुत अच्छा, वगैरह वगैरह तारीफी कलमात लोग कहना शुरू कर देते हैं। वो आदमी पलट करके लोगों से पूछता है कि क्या मैं फिर दोबारा वहां जा सकता हूं जिस तरह से आया? सब लोग कहते हैं जा सकते हैं आराम से। कहा कि क्या वाकई मानों में आप लोगों को भरोसा है, यकीन है इस बात पर, यकीन है इस बात पर कि मैं चला जाऊं? सब कहते हैं 100% यकीन है कि आप फिर से दोबारा जिस तरह से इस बिल्डिंग से उस बिल्डिंग तक आ गए रस्सी में चल करके, दोबारा भी इस बिल्डिंग से उस बिल्डिंग तक जा सकते हैं आराम से। कहा कि ठीक है मैं चलता हूं, लेकिन इस बार मेरे कंधे पर मेरा बेटा नहीं होगा, आप में से कौन मेरे कंधे पर बैठना चाहेंगे? सारे लोगों के सख्ते में आ गए, सबको यकीन था पार कर लेंगे, लेकिन भरोसा नहीं था कि पता नहीं क्या होने वाला है। यही हालत हमारी और आपकी है। कुरान को मानते हैं कि है ऐसा, सदका करने के फायदे हैं, नमाज पढ़ने के हैं, शरीयत पर चलने के मुताबिक है, मानते हैं, लेकिन भरोसा नहीं है। भरोसा कहते हैं अपने आप को फना कर देना, रब ने कहा है अपने जिंदगी को निछावर कर दिए, बाकी रब जाने क्या करेगा। अल्लाह रब्बुल, मेरा काम था शरीयत के मुताबिक चलना, नफा नुकसान का मालिक रब है। इस नियत के साथ और ऐसे जज्बे के साथ अगर इस दीन पर चलेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अपने बंदों को भूखा कभी मरने नहीं देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन बेजारो मददगार कभी नहीं छोड़ेगा। दुनिया में भी अल्लाह ताला इज्जत देगा और मरने के बाद भी जन्नत चाहे देगा अल्लाह ताला। इसके अलावा हमें और आपको क्या चाहिए? यह शरीयत है, इसको मुकम्मल तौर पर अपनाने की जरूरत है खुलूस के साथ। अगर अब तक शरीयत के मुताबिक हमने और आपने अगर अमल नहीं कर पाए हैं, किसी मामलात में अगर कोताही हुई है, रब के सामने तौबा इस्तिगफार किया जाए, अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है, माफ करने वाला है। और ये अहद करेंगे कि अल्लाह हर मामले में शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करूंगा, अब नाफरमानी नहीं, चाहे नुकसान हो या फायदा हो मुझे उसकी परवाह नहीं है, रब का कानून क्या कहता है, शरीयत क्या कहती है, बस मैं उसी के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करूंगा। रब से ये अहद भी करें और रब से दुआ भी करें इस पर चलने के लिए कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को शरीयत को, इस्लाम को सही तौर पर समझने की तौफीक अता फरमाए।